क्या फ्रंट दिखा। नहीं सॉरी ऐसी घूमे जा रही है अपनी अपनी ले रही है फोटो, अपनी फोटो ले रही है। क्या अपनी नहीं ले रही अच्छा अच्छा, ये वीडियो कॉलिंग चल रही है। हाँ सीधी जा रही है। हाँ सीधी जा रही है, डायरेक्ट टेलीकास्ट। ओके पल पल की खबर, डायरेक्ट टेलीकास्ट जा रहे हैं। पल पल की खबर जा रही है। चलो मैं बाद में करती हूँ, ये लोग मुझे टीज कर रहे हैं। बोलो पापा को साइन अप बोलो। पापा को साइन अप बोलो, रुको वेट आज जी जी मैं लो आप क्यों नहीं बोले? आखिरी दिन में दिया कर दिया अब मेरे हिसाब से इसमें ऐसा कर दिया। कुछ नहीं है, और अगर अपनी कुल नीति से जानकारी लेना चाहते हो तो थोड़ा बड़ा उनसे पूछो। कहीं उनकी भी बात मानो, ये ना हो कि दीपक जी किसी पंडित जी से पूछ करके अपने आप कर रहे हैं, ठीक है ना? तो अपने ऊपर भी ना लो, उनसे पूछो। ये बात अब ये दिन वो दिन ये सब तो मुझे नहीं लगता है, मैं नहीं मानता हूँ। अच्छा ऐसे बैठो तो खुशी लगे बैठो, ये नहीं रखा हुआ है आप बोलते ना बोलिए सच्चिदानंद भगवान की जय। पल्ला अपना पल्ला उसका हाँ ऐसे मैंने यहाँ ध्यान दिया, ये ये देखा हुआ नहीं, मैंने कहा ठीक है ये मिक्सअप है। ये सफेद दिखा फिर पीला दिखा, मैंने कहा दोनों ठीक है। हाँ ऑन पॉइंट इसकी सास की नहीं कर रहे तो ठीक है। चलो हाथ में अभी मौसी आई नहीं ना, ऐसे पी लो आज में कर लो। फैशन का भेजा है हाँ आप ओम पवित्रा पुत्रो वा सर्वावस्था मुक्त विवाजा स्मृति निकाते समया भ्यान चासु मुंडलिका तुमनातु मुंडलिका तुमनातु। ओम हरि ओम ध्यान मूलम गुरु मूर्ति पूजा मूलम गुरु प्रदम मंत्र मूलम गुरु वाक्य मोक्षला खंड मंडलाकारम व्याप्तमेंचराचरम तत्पदम दर्शमेन तस्मै श्री गुरुवे नमः। गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुदेव महेश्वरा साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। हरि ओम मानो भद्रा कृति अंदर स्वतो दब्धा सुब्रीता सा उद्भता देवानुता सन्मन्त्रदेह संतान चित्तारो दिवे दिवे देवानं भद्रं सुमृतान् रुराद्रवणो निवर्तान् विद्यांत्र से भयोदा प्रयस्वती पश्चात् सन्मह्यं विष्णुरराटिमद् विष्णुरत्न प्रतो विष्णु शिवरद् विष्णु विष्णुलित्वाः। ओम अग्निर्देवता वातो देवता सूर्यो देवता चन्द्रमा देवता वसु देवता रुद्रः देवतादित्या देवता मूर्तो देवता विश्वे देवा देवता बृहस्पति देवतेन्द्रोत्तामो देवता। ओम देव शांति अंतरिक्ष गं शांति पृथ्वी शांतिरापः शांतिरोषधयः शांति वनस्पतयः शांति विश्वे देवाः शांति ब्रह्म शांति सर्व शांति शांति सामा शांति यतो यतास्मि ततो नो अभयं कुरु सन्नाक प्रजाभ्यो वहन्नाम सभ्या शांतिर्भवतु श्रीमान महागणाधिपतये नमः। जल से छींटा लगा बस आराम से। गंगा च यमुना च गोदावरी सरस्वती नर्मदे सिंधु कावेरी सन्निधौ कुरु जलमर्शनानि। बैठ जाइए प्रभु, बैठो विराजो। आगे आ जाओ हाँ ये बात। इधर आ जाओ ओम वस्त्रम इसको सुवस्त्रांते बैठा, इसकी मामी को सर में पल्ला करके इस मामी अरे मामी है हम आगे तो ना, इनका चल तो अब तू बैठ। बहुत जरूरी है। मामा मामी तो अब तू आएगी नहीं हरि ओम चंद्रस महापुण्यम पवित्रम पल्ला करके आमनासनम। हाथ में अपना पल्ला रख। आप मैंने कहा तू आएगी नहीं, अब तेरे को बैठना पड़ेगा। हाँ एक मिनट वहाँ कोई नहीं रखा हुआ है पूरा आएगा ले लीजिए वो बढ़िया रहेगा। आराम से कुर्सी डाल के बैठ नहीं वहाँ से आपको नीचे बहुत है मेरे को लगा संकल्पम कुर्यात। संकल्प लो, बैठ जाओ। संकल्प के लिए कुछ हाथ में रख दो। अच्छा अब चीज थी आपके पास नहीं लो पंडित जी संकल्प करवाओ लो। इधर कर दो कल्याण। हाँ जी एक सिक्का और दे दो। सिक्का भी लो जी। हरि ओम विष्णु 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 हरि ओम विष्णु सुनते तत्स ब्राह्मण प्रार्थना से द्वारा कल्पे वैवस्वत मनमंत्रे अष्टाम विंशति में कलयुगे कल प्रथम चरणे भारतवर्षे भारतखंडे आर्यावर्ते देशांध्रगते पुण्य क्षेत्रे दिल्ली महानगरे
FIPA द्वारिका क्षेत्र यमुना संवत्सर उत्तम मास से बीच में ऐसे रखते हैं, ऐसे रखते हैं। आप बताओ ना पंडित जी। अरे हम हाँ। बीच में रख बेटा। बैठ जाओ बाबू। उत्तम मास से महामंगल मास से इधर आ जाना तू कोने में। कार्तिक मास से सुबह शुक्ल पक्षे पुण्य स्थितौ खष्टोयाम स्थितौ नाम वासरान वितायाम रविवास्यमु नाम्यमु गोत्रोत्पन्नाहं यथा नाम यथा गोत्रस्य तस्य नाम्नस्य शैलनाम नित्यगोत्रं वृत्तान्वादासमनार्थं सुर्ते कायिक वाचिक मानसिक आर्थिक पारितार्थे निमित्तार्थे तस् पाणी ग्रहण संस्कार पूर्वकम लगन संस्कार निमित्तार्थे अहम यज्ञम पूर्वकम गौरी गणेश सनौग्रास सोमाटका पंच रूपाल 10 दिक्पाल चतुष्ट योगिनी पंच शक्ति जड़मार्कायाम सर्वे देवतायाम पूजनम अर्चनम बंधनम हितार्थे निमित्तार्थे संकल्पम अहम जगरित से छोड़ दो बेटा। हरि ओम अगलानां तो अगलपतिगं गवामे प्रणनां तो अपदिनां तो अनित भवस्वम अमरकाल लंबोदरच्च विक्टो विघ्नात् सुविनायका धूम्रकेतुर्गणादिक्चो बालचन्द्रोगजाना द्वादशैतान् नामानि या प्रचुर्यात् वै विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेश संग्रामे संग्रामे ग्रन्थजायते शुक्लाम्बरधरं देवं सत्प्रसन्नवदं ध्यायते सर्विनोर शान्तिः अभीप्तार्थ सिद्धार्थं पूस्तो यात्रासुर इस्त्रविनर तस्मै श्रीगणाधिपतये नमः। भैया ओम गंगा च यमुना च गोदावरी सरस्वती नर्मदे सन्धि कावेरी सन्निधौ कुरु जलमस्नाने स्नान्ते लोकलज्जा निवारणार्थम ओम ओम हरि ओम। उल्टे हाथ में रखो, सीधे हाथ से थोड़ा थोड़ा छोड़िएगा। ओंकारम तो संयुक्तम नित्यं द्युना कांदम मोक्तम च ओंकाराय नमो नमः। ओम पर छोड़ो। श्री तिलस्मृत नाम रात्रि पात्रने नक्षत्राणु रूप सूर्यात्म शनि खाणम मई खाणम सर्वलोक मई खाणम श्री शक्तियाय नमः। इसमें भरा है कि खाली है? भर के क्या करना है? ओम गौरी पद्मांसी मेधा सावित्री विजया जाते तुना मात्र मात्र अष्टि बुद्धि हत्ता तुष्टे आत्मना कुदे दाढ़ी नाथ गापट होते कोण सात 16 स्मारक का व्यायाम नमाज नमाज समरत तावत मान होने में सन मर्दंत्र हे संतालो ते देवी जात गुण अलबजन सात सूर्याय नमः। दत संतचार इंद्रोण दान जुन्ना इन सोममा वसराम सात चंद्रमसे नमः। या चंद्रमा दाढ़ी कर तुम तम द्वितीय कुमारम सत्त तुमचा बहु काम ब्रह्मा ग्राम सात भगवे नमः। नीचे से जोर लगा रहे ओम सनो देवी विचय अपो भौंति ते संयोर विश्रवण पुराण अगर जाति त्वम संसनेश्वराय नमः। आर्तिका महाबलम चंद्र दिव्यमृतम सिंहारुण अम्मावाम हमसारा हवे नमः। पलादुम समतारका ग्रहमलोद्रान केतमणो श्रांसा केतवे नमः। पंच लोकपाल देवताभ्याम नमः। बीच में 10 दिक्पाल देवताभ्याम नमः। चतुष्ट योगिनेभ्यो नमः। सूर्याग्नि ग्रहों का ध्यान करते हुए प्रार्थना करो। नमः कमलनाभाय नमस्ते सत्सायिने नमः केशवन्ताय श्रीवासुदेवाय नमो नमः। आकाशात् पत्रं त्वमिता गच्छत् सागरं सर्वदेव नमस्कारः केशवं प्रतिगच्छति सर्वदेव नमस्कारः केशवं प्रतिगच्छति। ओम हरि ओम श्री अतिलक्ष्मी चंद्रनाम गौरात्रि सर्वे नक्षत्राणि रूपं विष्णु व्याप्तं ईशन्निखाणं मयिखाणं सर्वलोकं मयिखाणं। ध्वजा मंगलम पुंडरीकाक्षी मंगलायस्तनो हरिः तदेव लगनं सुदिनं तदेव ताराबलं चन्द्रबलं तदेव। कुर्सी लगा लो ना इधर से। उठना मुश्किल हो लेकिन बैठना आसान आप है। बैठे रहो आपको हाँ, तेरा काम था दिमाग उठा दिया बस बैठा है। आइए तो हमारी प्रभु। वही कोने बैठ जाओ। अब सब देवी देवताओं की और 9 ग्रहों की दक्षिणा चढ़वा दीजिए शैल्या के। ओके हाँ, लेकिन ओके पंडित जी।
स्वागिन पहले हाथ लगाएगी इसको। पहले साजन ही हाथ लगाएंगे। उधर हाथ लगवा दो। सुनो हाँ बताओ क्या कहना चाह रहे हो पहले आप। अरे हाथ लगाओ। मैंने तो वही कहा कि पहले सास सुहागनी हाथ लगा। हाँ चल रुचि लगा। वो शुरुआत कर रहे अब कोई नहीं रुचि लगा दे। चल पुष्पा इधर ये आ जाओ। नहीं वो आपको बता रहे हैं कि ये लगते हैं ये लगते हैं। 5 हो तो क्या बता रहे हैं। कोई बात नहीं 5 है तो 5 कर दो। हाँ चलो 4 हो ही अभी एक चाहिए और। नहीं 1 2 3 5 4 4 है भाभी। अब तुम्हारा नहीं लगा। अच्छा 4 फेशियल करवा के आया ले भैया चेहरा बड़ा ग्लो मार रहा है। भाभी का चेहरा हमेशा ग्लो मारता है आज क्या मार रहा है ऐसा थोड़ी है। हाँ बहन मेरे को तो एलर्जी हो गई थी किससे। ये किस चीज से एलर्जी पता नहीं परसों रात को एकदम से हो गया फेस पे तो वो लाल मेडिसिन से सोच मत बहन, एलर्जी नहीं है, टेंशन की एलर्जी है ये। शादी बढ़िया हो जाएगी, सब कुछ बढ़िया हो जाएगा। मेकअप वाली क्रीम वगैरह मैं तो कुछ लगाती नहीं सिर्फ ऑरेंज तेल बोल लगाती के भाभी सेट ले आती है अपना पूरा क्रीम पाउडर वाला जो पाउडर वाला। आओ हाथ लगवाने के लिए खड़े हैं। चप्पल बाहर उतार के आओ। हाँ इन बच्चों ने नहीं मंगवा मैंने आपको लिया। बोला तिरपाल लगवाना, बोला भी था मैंने दीदी आपको। इसको बता यार आइए लगवा दे शकुन को हाथ लगा दे। हाँ उतरवा दो। कितने हो गए अब। हेलो 5 हो गए। आज हो गए ना। शादी हो चाकू खड़ा हुआ है चाकू बंद कर देता है। हाँ बाद में इसका वो घुटन ना से कस के देना कस के बाद में दादी को खोलेना तो आप थोड़ा सा आगे चलो खोलना नहीं होता। नहीं वो खोलेंगे ना और तुमने थोड़ी खोलना महिंद्रा का दोनों को मिक्स बोर्ड देखो ना, बस वहीं ब्रेक मार लेना थोड़ा सा आगे, मैं बाहर से हाथ हिला दूंगा। ब्रिस्टोन वाला ये लूज बांध रही नहीं ना। हाँ तो ब्रिस्टोन हाँ, वाला हो दो जाएगा, को हो तो जाएगा। उसका है, उसका अरे है। नहीं अब इतना तो भी नहीं ना कसू ना कि वो हाथ में आ जाए। मुझे तो मुझे भी नहीं पता है, थोड़ा आप थोड़ा सा सा आगे उड़ा पहनना था भाई उसका थोड़ा लूज ठीक है फिर वो इजी रहेगा ना। हाँ नहीं मेरे को लग नहीं रही। आगे ना महिंद्रा का, इसका बस अंदर ही आ जाओ महिंद्रा गली में। 7 हाँ सात नहीं है, 5 है 5 कर रहे हैं। हो ही नहीं पाएगा मैं वही कह रही हूँ कैसे। चलो आजकल ये रेडीमेड आने लगे हैं ना। फोन का है आपके पास है ना? हेलो आपका फोन। अब जरा वो लगन का गीत उद गाते रहो थोड़ा। क्या चीज़ है? अरे गीत उद गाते रहो। गायकर बहुत ज्यादा है सारे पे। हाँ? गायकर बहुत ज्यादा चलो तो चलो गाता चलो बैठ करो हाँ गीत गाओ सही बात है। गाता कोई नहीं है। के अलावा जमीन में नहीं। अच्छा बैठे बैठे इसके दोनों नहीं, मेरा ऐसा कहने का मतलब ये है कि थोड़ी ऊंची है, हाँ चौकी ऊंची। थोड़ा क्योंकि जब हम हवन करते हैं ना तो हवन करने के चल उस हिसाब से बैठते हैं। हाँ मेरा बच्चा देखो हम टाइम से आ रहे हैं। लेट हम टाइम से आ रहे हैं। भैया भी सुन रहे हैं कि कहते भैया तो रहो। छोटी उम्र के हैं भैया हमसे बड़ी उम्र के हैं। अच्छा, पंडित जी आजकल सुनने का जमाना है। बात हकीकत है। वो तो बाल विवाह हो गया था और क्या। नहीं कल आया था जान को जोखिम में डालना, बोले इसका मतलब शादी करना। ये सब जोखिम में डाल चुके हैं अपनी जान। नहीं मतलब इसको डरा रहे हो पंडित जी आप? नहीं डालो यार इसको नहीं डरा। अभी तक तेरी गाने में सब उस्ताद हैं। नहीं मैं तो बात बोल रही हूँ। चलो पे मची हरिओम निर्मल हरियाली बनी लाडली हथकड़ियों बजली दादाजी मेरी एक अरज सुन लेना दादाजी मेरी एक अरज सुन लेना बने का फोटो जल्दी से मंगवा देना फोटो जल्दी से मंगवा देना मैं गोरा काला देख के शादी पीछे कराऊंगी मैं लंबा गिड्ढा देख के शादी पीछे कराऊंगी हरियाली बनी लाडली हथकड़ियों पे मछली जाए हरियाली बनी लाडली हथकड़ियों पे बनने का फोटो जल्दी से मंगवा दे बनने का फोटो जल्दी से मंगवा देना मैं मोटा पतला देख काला गोरा मोटा हाँ
अब गाते रहो। ये सही है पंडित जी, बड़ी बड़ी भी। आप ये कहते हैं ना गाते रहो गाते रहो। फिल्मी गाने पंडित जी को भी आता है, पंडित जी भी गाएंगे। ना गाओ आप। आप गाओ कोई फिल्मी आप शुरू करो तो सारे लोग शुरू करेंगे। हम शुरू करेंगे तो कोई नहीं शुरू करेगा, सब चुप हो जाएंगे। तन्ने नेट खोल के ना शादी के गाने लगा गाना कि हमने हाईटेक पंडित ने आवाज दिया। वो बंदी पापा का ओम प्रजापते स्वाहा इदं प्रजापतेदं नमः। ओम मन्ये स्वाहा इदं मन्येदं नमः। ओम वायवे स्वाहा इदं वायवेदं नमः। ओम भुवे स्वाहा इदं भुवेदं नमः। ओम इंद्राय स्वाहा इदं इंद्रायदं नमः। स्वस्ति न भूखा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तारिक्षौ वरिष्ठनेमि स्वप्नो बृहस्पतिर्दधातु स्वाहा। तया व्रतव्यां प्रयोगेत वैदित्यांतर्जे वैद्वापयस्तुति प्रसाद सन्महिम्नो स्वाहा। ओम विष्णुरारायणमद् विष्णुनाथो विष्णु शिवरात्वा विष्णुलित्वा स्वाहा। ओम भूर्भुवस्सुवः विष्णुर्भर्गो देवः धीमे धियो प्रचोदयात् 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 स्वाहा। ओम श्री लक्ष्मीनारायणाभ्यां नमः स्वाहा। उमा महेश्वराभ्यां नमः स्वाहा। ओम सर्वाणी कृपाभ्यां नमः स्वाहा। गुरुमात्मजाचरणकमलेभ्यो नमः स्वाहा। इष्टदेवताभ्यो नमः। ओम सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः स्वाहा। ओम गणानां त्वा गणपतिं हवामहे स्वाहा। ओम प्रणानां त्वा प्रियपतिं हवामहे नमः स्वाहा। ओम निधीनां त्वा निधपतिं हवामहे नमः स्वाहा। ओम वसुमहमजानिमृतं स्वाहा। ओम नमो गुणेभ्यो गणपतिभ्यो सोम नमो नमः स्वाहा। ओम राम रामे रामे रमे रामे मनोरमे सहनाम तातुल्यं राम राम रामणे स्वाहा। राम रामे रामे रमे रामे मनोरमे सहनाम तातुल्यं राम राम रामणे स्वाहा। राम राम रामे रामे रमे रामे मनोरमे सहनाम तातुल्यं राम राम रामणे स्वाहा। ये आंवला क्यों ले आए बेटा? मिठाई है। राम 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 भद्राय श्री रामचंद्राय श्री रघुनाथानाथ श्री सीतापते नमः स्वाहा। ओम मां कालिकाभ्यां नमः स्वाहा। ओम मां लक्ष्मी नमः स्वाहा। मां सरस्वती दुर्गाय स्वाहा। ओम सिद्धात्री नमः स्वाहा। ओम दक्षाय ओम सूर्याय नमः स्वाहा। राम स्वाचर्मते नमः स्वाहा। ओम महारी ओम सा भूमाय नमः स्वाहा। ओम ब्राह्मण बुद्धाय नमः। ओम अग्निर्वधानं दिवो वर्तव्यां वै स्वानर्मृताचार्मनो कम्बप्रास्थितं जनानां पात्रं जनयन्त देवा स्वाहा। ओम पूर्णमिदा पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवा अवशिष्यते सर्वमयि पूर्णत्वं स्वाहा। चम्मच से निकाल दूसरा लगवा लेना कोई बात नहीं। एक दिन का काम नहीं है ना भाभी। हाँ, कितने दिन बिल्कुल। तक लगा रहेगा? हमने तो नीचे उतर के ही देखा ना। अच्छी बात है ना, बात नहीं हो रही। गरम तो नहीं लग रहा। मोबाइल टूटा, टेम्पर टूटा है। नहीं पूरी स्क्रीन टूट गई। पता नहीं नहीं ऐसे वैसे ऐसे तो छत से जाके नीचे फेंक टक कर देते। नहीं, ये मेरे को लग रहा है वो गाड़ी में ना वो बना रहे हैं। चालू सामग्री वाली थाली साफ नहीं करी, उसी में डाल दिया। बेटा प्लेट साफ करके देते ना पंडित जी कह रहे हैं। ना आजकल फास्ट काम हो रहा है। सामग्री के वाली प्लेट में क्या दूं? चाची वो अपने आप उठा ले। ऐसे दोनों से आराम से।
आईफोन में भी मतलब आवाज नहीं रही। अब यही काम पता चलता लड़के के जीजा जी का। हाँ, कोई बात नहीं, अगर लड़के के जीजा होते चाहे लड़की के जीजा ये करूँ मैं ओम मंत्रार्थात् सफलासं तुलासं वनमुद्रात् तुलामं तुलाम उदयस्तवा हो गए बस रहने तो भैया हो गए जरा मीठा मीठा हो रहा है मम्मा सीलिंग चेंज करवा दो पर्दे। ठीक है मुझे जाके खिला ओम सारा ही खिला देते क्या ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजा मंगलम पुंडरीकाक्षी मंगलाय अस्तनो हरि। चलो आओ बड़ी मामी आओ। जो बैटरी है वो अलग है, वो उतरा रहेगी। मामी को बहुत उतरते हैं, उतार से तो लेके आओ, फिर बर्थडे नहीं करेंगे। मामी को उतार सास ने कौन नहीं बना दी इसके बोलो उनके श्री श्री बहुत है ना, समझ नहीं आ रही है लोगों की बातें, टिपिकल बातें हैं। हाँ जी क्या करना है ये लीजिए मीठा थोड़ा वो मीठा दीजिए बच्ची को खिलाइए। सोन पापड़ी ओम मंत्रार्थात् सफलासं पूर्णासं नवनोर्थात् सुषुणां मित्राणां धेत्वाय सत्कामा धनकामा पुत्रकामा तीर्थारोग्यं सर्वकामा भवन्ति। ओम मंगलम भगवान विष्णु मंगलम गरुड़ध्वजा। अब छोटी बात उठ जाओ, यहीं से बैठे बैठे फोटो खींच लियो। अब बैठिए, अब बैठिए, अभी रुचि उठ रही है, मैं भी कह रहा हूँ मैं कहूँ रुचि उठ रही है, अब तो बैठी है। हर जगह पे सूरज भैया पहुंच जाना। हाँ जी खिलाओ खिलाओ खिला दिया मैंने, दोबारा खिलाऊं? फोटो के लिए अच्छा ये भी हाथ लगा फोटो का चाहिए। ऐसे ही कर पानी खिला दिल कितना है ही वरना। खिला दो ना। अब आओ भाभी मामी जो हो आकर के आशीर्वाद नहीं है मेरे पास ये खिला दीजिए। मीठा खाना तो परेशान हो जाएगी। थोड़ा थोड़ा खिला देना, थोड़ा फोटो खिलाओ सामने। वैसे घर ये मीठा बढ़िया वाला है, लड्डू उड्डू होता वो हेल्दी का है, बहुत हेल्दी है, जितना मर्जी खा ले। योगा मिष्ठान है ये। आवतारम अवतारम दातारम सर्वसंभदाम पूरा पीस मेरे साथ रेडी है सब खाओ। ओके अच्छा और क्या मिल जाएगा, सिर्फ सुमन भास्कर का नाम ही तो है। शांतम शास्त्रम परिमेमनगम निर्माण शांति संप्रिंगत से ला भी मेरी फ्रेंड में फोटो नहीं आई सही ढंग की, मैं फोटो खिंचवा लूंगा। मेरे को भी तो फोटो खिंचवानी बनाते हुए बैठ जाओ भाभी, बैठ जाओ, चेयर है वहाँ पर, बैठ जाओ। चेयर अंदर चलो, चलो अंदर देखो। फोटो नहीं खिंचवानी इधर देखो। ओम मंगलम भगवान शांतम शाश्वतम प्रमेयम फेसबुक में डाले तो टेढ़ा वाला कर ब्रह्मा शंभुलिंद्र देवमनिषं। एक और आ जाओ दीदी के पीछे बैठो। चलो जाके तो दे ओम सहस्री खा छात्र फोटो तो खिंचवा लो, फोटो चेयर पे बैठ जाओ, चेयर पे बैठ जाओ, बैठ जाओ, चेयर पे बैठ जाओ। खिंचवाने देखो देखिए, स्पेशल छोटे भाई बहन आ रहे हैं सारे लाइन में। हो जाओ, पास बैठो। अर्जुन थोड़ा इधर आओ, अरे तुम दोनों इधर आ जाओ, तुम दोनों इधर आओ। और तन्ने तो इधर आ जाओ पीछे महंग के साथ। छोटा छुप जाएगा, छोटे को तो आगे करते हैं। हाँ, अरे मेरे गुगली को हाँ
चलो दीदी को चीज करो, दे सामने देखो। छोटे आगे देखो, आगे छोटे वाले बच्चे को आगे आगे देखो। करूँ। देखो तो देखो तो। यहाँ देखो सारे, की बुआ को बोल दो जरा ये कप चाय दूध वाली बना के दे। यहाँ देखो सब। चलो नहीं आप आओ बेटा उस तरफ हमारा है यस। एक मिनट रुकना अभी। एक मिनट। हुआ है ना। रुको अब ना ऐसे करके साथ चलो तू भी कर दे यार। ठीक। एक तो आरती होती है, आपने फोटो कॉपी कर रखी है। मैं माँ, हाँ माँ के तो ये रोगी बैठे फिर इसको एक मिनट इसे हटवा लो, ये हटवा लो यार, फोटो खराब हो रही है। अरे बेटा जो W6 वाइट ना इन्होंने होल्ड कर रखी है, मतलब नीचे 3 पीस टॉप में देखेगा तो इधर देखो, अभी इधर आ जाओ, एक साथ आइए। हाँ जी एक ठीक है ये पास में आ लो। अरे मैं भी आऊँगा आप लोग चलो, तो कहाँ से जाऊँ? चलिए इधर आ जाओ, आप इधर आ जाओ। आपसे तो बैठा भी नहीं जाता। नहीं बैठ नहीं आप मुझे साइड में ना। मेरा आपने खिला दिया? अरे ये ले सकी नहीं ये तो तुम्हें कहाँ मिलनी है? ये शालू भानु है ना, साईनाथ महाराज अरे मेरा है वो तो शेर मेरा चाचू है। इसके पास है। एक मिनट साथ आइए। वो तुम्हारा कलर पहन क्या कैमरा है ना? हाँ अच्छा कैमरा है। साथ में अभी खींच रही है तो हमारे खाली दूरा हाथ से तो चला अरे ये लगन क्या लगन पकड़ लो बुआ। अब ऐसे उठाओ ऐसे ही उठाना उठाओ बच्चे को। कहाँ से जा रही है? एक बार यहाँ सारे बिठा लो। आ जाओ साथ आइए। ऐसे चल छिड़काव करके तू अरे बुआ बैठो तो ऑन कर दे रिकॉर्डिंग ऑन। यार एक दिन आता है चल। पॉज करी हुई मैंने। एक जरा लोटा लेने का ऐसे डालने का, एक जरा भानु की एक मिनट पहले खिला दी मैंने, पहले भी आ जाओ। बड़े जल्दी रह गया पेशाब। वीडियो बना जी नहीं खिलाया। ओहो आ जय श्री राम। ये बड़े भैया फोटो खींच फोटो। जय श्री राम। प्रसाद जी बड़े भैया। हनुमान जी चिल्ला रहे हैं। ये हनुमान थोड़ा सा खिला बाबू। एक मिनट आप थोड़ा अरे भाभी जी पर्स को छिपा रहे हो, उन्होंने देख लिया है। टमाटो के वहीं पे करना पड़ेगा हमें। अब उठाओ क्या थे आओ एक मिनट चाय पत्ती है मैं उतार देता आजा नीलू। देखिए एक बार 5 है बच्चे के। हाँ जी पता चल गया। चलो चीटे मारो, आगे आगे मारते जाओ। या इसको दे दे, नीलम को मार देगी। अभी यहाँ और कुछ करने की जरूरत है क्या? अभी वो बस मेरे साथ के छिड़क बस। एलर्जी हो रही है। अरे जय श्री राम। आगे देखो भाई। यार ऐसे मत बोल भाई, वो दिमाग वहीं पे घूमता रहेगा। भाई और खींचो। मैं ये खा लो। जाओ आप भी जाओ। हाँ मैं जाऊँ तो लेडीज में सही हूँ। अच्छा लेडीज एक पीछे ना। फिर कोई और खींचो। अरे शकुन दीदी को भी ले लो ना पीछे खड़ी है। अभी एक और बनाएंगे ना। तन्ने का एक मिनट ऐसे रुको। दिखाओ, मेरे को भी देखनी है। यहाँ देखो सारे। चलो आप बुला लो पीछे, बुला लो। तो सुबह के 7 बजे के चले गए, पता नहीं। मना वहाँ पे है। नहीं दीदी सगन तो 4 बजे उड़ गई थी दोनों। मेरे को फोन ये उसका वो है, करने का है। ये सेंटा क्लॉज है। अब से मैं दिखाइए। खींच ले, मैं इनके खींच ले। फोन लेके नहीं जाना। इधर आ, इधर आ जाओ। फोन मुझे दे देना।
टीम बनी हुई है इनकी आपस में। यहाँ आ जाएंगे। नहीं, इनमें ना वो गेम है वो नेट से चारों मिलके खेलते हैं ऑनलाइन। इधर देखो पहले बढ़ के करना पड़ता है। जाना तो भाई कहाँ रह गई? अभी देखा मैंने पहले देखे सिट्राजिल फ्राई हो जाएगी पर यही तो बहुत ज़्यादा बढ़ गया। क्या आवाज नीचे रखना। बिल्कुल पंडित जी तो सब कुछ होएंगे। आ गया? हाँ अब पापा को दे दो आपको। कैमरे से भी खिंचवा लो, ये तो बाद में मिलेगी कैमरे वाली जल्दी मिल जाएगी WhatsApp पे। फोटो नहीं क्या रहा है। अच्छा तो अभी तो फोन की पतली बात है। अच्छा हो गया पंडित साइलेंस का टाइम साइलेंस ये भाभी वाली काम चावल की बहुत अच्छी हमारी अच्छी आई नहीं अच्छी आई है। डबल रखना पड़ेगा। कोई बात नहीं। प्रसाद भैया प्रसाद गोद में सबने और खाओ ना। ऐसी लगा दो। 3 हो गया 2 अलग। हाथ पोछेंगे कुछ क्या हाथ हो क्या? हाथ हो क्या? वैसे कपड़ा ले लो, नीचे भी चाहिए होगा भाभी। ये लो भाभी। मम्मा मैंने नीचे रख दिया। ठीक है साथ में उसमें डस्टबिन थ्रो कर। क्या लेने ऐसे रखो। हल्दी रख, हल्दी भी है। लौंग किसने भेजा एक हल्दी का इधर ही है। पहले हल्दी रखो, लौंग रखो, लोटा रखो। ऐसे नहीं सिंदूर लगाओ, सिंदूर लगाओ, सिंदूर लगा दो। हल्दी रखो भाभी, हल्दी भी रखो। नहीं रख। नहीं ऐसे ही रख दो। ब्रेड वगैरह दाल भी रखो। मना कर रही है, मैं नहीं खा सकता ना। मोबाइल कम नहीं करना। अब देखो इसको लगाओ। नहीं नहीं हाँ अच्छा डालना है। नहीं ढोलक भी रखते हैं सामान। भाभी वो सारा सामान आप पीसी आप सब करके 5 बार करते हैं। हाँ तो ऐसे सब पान पे रख के आप फिर इस पे इस पर हाँ सब पान के हाँ फिर सुपारी बाद लुढ़क रही है। इसको रख लो। गिनना आपको आसान है। 3 हो गया ना? मैं ऐसे रख देती हूँ ना। हाँ ऐसे ही रखो, हाँ ऐसे ही रखो। अब आगे ना लाइन पे अच्छे से रखना। ऐसे भेजूँ चुन्नी। ये 5 हो जाएगा। ये कौन सी गेम है? आगे 5 हो गया। गेम है ये। ढोलक सुपारी पूछते हो ढोलक। ये रख दो, इस पे रख दो। इस पे रख देंगे हाँ इसी पे रख दो बस। हाँ अभी आओ भाभी यहाँ रख दो। आप ले लो दीदी, आप रख के रख दो। शाबाश इसको पहले मैंने उस चल बच्चे का सारा कराया कि नहीं सारा दिन बजाने का बजानी है। बहुत अच्छा लग रहा है। ये अच्छा बोल है। चलो वो हाथ में खड़ी रखो। खड़ी रखो। आप लोग चलना ना नीचे हेलो नीचे आ जाओ। शालू आ बेटे। आप तो भाभी आ जाओ जरा। चलो आप साइड में बाहर नहीं करना, सब चलो नीचे पूजा करनी है। चलो हटो। हाँ बस हो गया। शुरू हो जाओ। ओके बेटा चप्पल डाल दो। चलो ये लगन तो करना ही पड़ेगा। चल बनाना है। चलो भाई
बस जला कपूर रख दिया, कपूर रखा है मैं भी बाकी तो बाल्टी डाल के और वो बड़ा डाल के वो आना ना ये नहीं रखा नहीं खाना खींचो खींचोगे चलो सब सामान रख लो चलो बेटा पानी भर लो इसीलिए नहीं आई चलो कौन सा भाई दो चार दुर्गे काली चार दुर्गे वाली तेरे की आपके साथ से ऐसे पत्थर नीचे से सारे लेके आओ। उसको वहाँ पे ले दे पानी भरा होगा इस पे लगनी थी ना और उस पे डाली थी कपड़ा रुमाल रख ले नीचे सर पे बस बहुत में ले ले कितने हो गए होगी 5 हो गए बहुत सारी बहुत सारी हाँ, नीचे मम्मी भैया के साथ नहीं जाना राउंड भैया भी ऊपर आओगे कोई नहीं आएगा वो कह रहे हम लेके आएंगे बोल भैया फोटो खींचो शकुन बजरी पड़ी थोड़ी सी डाल ले वो भी क्या साइनिस कर लिया हमने लेके बॉक्स में दे दो मट्टी सारे हुआ आप ले लीजिए ना ये बजरी लाए वो डाल दे थोड़ी वो बजरी लाए वो डाल दे वो भी डाल दीजिए बजरी से टिकेगा नहीं ना अब मट्टी ला दो मट्टी से अंदर जाओ ना शालू भालू लेके आ जाए बेटा उसको क्या डालना है उसको ऐसे डाल के वो सारा रख दीजिए फाइनली भी गई ना बड़ी नहीं इधर आ जाओ बताओ ना क्या करना है आदमी ले वो जला लेके आ बेटा शॉट लेके सच्ची में हां सच्ची जी बांधनी है क्या नहीं मैं जब करो राशन अपने राशन में तो बांध करना मिट्टी भी है मिट्टी तुमने नहीं दी कौन से अच्छा अच्छा हमारे यहाँ बांध चुप्पी तो है नहीं बांधने की कहाँ ये वाली बारी ये थोड़ी लेट वाली बबो लेकिन राशन भी बड़ी है अभी खाली हो गया ये चल रहा है आराम से हैप्पी बर्थडे टू यू हैप्पी बर्थडे सॉन्ग के गा रहे हैं ये उनको कुछ और आ नहीं रहा तो वही गा रहे हैं फोटो उधर रखो ना हां फोटो मैंने पता इधर आना है मुझे इधर से पीला खाने के लिए बोलोगे मैं फटाफट पटरा पीछे कर देना तो पीछे कर दो हाँ बस पैर लोटा ही नहीं रख दो बेटा चिपकी लगा तो बिछाना तो थोड़ी सी हाँ सही बात है वो नहीं है तेल है नहीं ये यहाँ से ले लेंगे फोटो ये चीज ले लिए ना वो लंबी फैला दो कार रखना है नहीं रखना नहीं इसमें बैठ कर बस बैठो इधर बैठो इसको लेंगे और आप इसको पैर इस पे रखना हाँ ऐसे आप बैठो पैर जोड़ लो दोनों पैर जोड़ पैर लो जोड़ के हाँ, बैठो बस। चलो अब पहले लड़कियां चढ़ाएंगी ना तो पहले पता नहीं चलो मैं अभी आप बैठ सकते हो पीछे आप बैठ सकते हो नहीं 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 सामने से कोई ले लो बुड्ढा वगैरह ले लो कोई ऐसे खड़े हो जाओ हाँ कंधे पे ऐसे सर पर ऐसे करके चूम लो बस ऐसे करो हर बार आप 7 बार कर लो वन टाइम कर लिया सेकंड टाइम वन टाइम मत डिप करना इसमें अच्छा अब बस इसमें करना 7 टाइम करना है बनाएंगे अभी फिर पीछे शोल्डर्स पे करो अब हेड पे करो दोनों हाथों से करो बस बस इसमें मत डिप करो बस बार-बार टेक्निक ऐसे फिर शोल्डर पे फिर हेड पे बस फिर 3 हो गए ना 4 टाइम है हमने भैया को बोला टेक्निक लग रहा है ऐसे ही करते हैं हाँ फर्स्ट क्लास है लड़की वैसे स्मार्ट है वेरी गुड ये 5 बार हो जाएगा आपका अच्छा चलो बस रख दे एक ही बाटी पे पहले इसमें लगाना बेटा मटके में लगाना मटके में
देने के बाद लेना, दोबारा मत लेना, पैर से तेल होता है, दोबारा तेल नहीं लेना, फिर ऐसे ऊपर ले जाओ, घुटने में लगाओ, हाँ कंधे पे, घुटने पे करो, घुटने पे करो, शोल्डर्स पर इसको नहीं गिराना बेटा, हाँ घुटने पे करो, और इसमें मत लगाओ, आगे नहीं, बस ऐसे कर, तेल नहीं, पत्ते, हाँ बस 5 घुटनों पे, शोल्डर, हेड, 5 पे नहीं करना है, 5 करना है बेटा, घुटने पे जाओ, आप नर्वस कर शोल्डर, हेड, फीट, चुप रहो, आप दोनों नर्वस कर दो। हाँ अब याद हो गया, कितने हो गए? 4, एक और कर, 5 हो गया। चलो और का लड़की वो भी है ना, एक बार लगा के ना यहाँ देखना इधर, ऊपर वैसे लगा के ना, एक बार लगा के ना, हाँ यहाँ नीचे, हाँ ठीक है इधर। स्माइल, फोटो वाले अच्छी हिंदी में ही निकलती। अरे बेटा चल अर्पिता मौज नहीं कर, शोल्डर्स, हेड, 1 एक्सरसाइज हो रही है 2, वेरी गुड। याद करें दीदी को लगाया था, ऐसे करा था दीदी के, बेटी की हम थोड़ा सा कैमरा निकाल दे। 4 जल्दी जल्दी की जाए, हाथ तो इसके बते रुक जा, वहाँ देख अर्पिता, देख मैं लकीर, चल सुनो जल्दी कर, चलो मेरे लड़के से ये 10 कर देंगी, दीदी कर देंगी। सिमरन को बहुत प्रैक्टिस करना है। बाद में लगन पे मत लगा, बच्चे करना है, हाँ लगन पे मत लगा, उस पे तेल लग जाएगा। 5 करना सिमो, 2 तीसरा है ये मेरा। सिमरन को सारा प्रैक्टिस है। क्यों वो तो लगाएंगे, डबल कौन करेगा? अर्पिता कर दे जाके, या भानु कर देगी, कोई भी कर देगा एक बार दोबारा। एक बार ना इधर देखो, भानु चल यही कर देगी, नीचे अब पीछे रुकने दो। अच्छा चल जब भानु आप ऐसे नहीं बोलो, सुन रही हूँ मैं, यही खड़ी हूँ मैं, गई नहीं हूँ। क्या कर रहे हो? भानु ऐसे करेगा, लास्ट में ऐसे कर लेते हैं, हो गई 5, बस अब लोटा ले लो, ये नहीं सुनो, अरे मैं तीसरा करेगा क्या, देख लो जैसे कम करके करा रहे ये लगा दीदी, हाँ ऐसे और शोल्डर पे, उठ के, सर पे, अब यहाँ देखो इधर, एक बार लगा के ना, कर लो अब लगाएगा वो, कोई एक बार थोड़ी करेगा। दोनों साथ में करते हैं बाबू, ये इस पे बस इधर इधर पारी कर दे। मेरी शेफ दीदी है ना, कह रहा था शेफ दीदी, चलो इधर एक मिनट, एक मिनट, उसका पैकेट सीधा रखो ना, चलो सीधा खड़े हो, आराम से पकड़ के, आहिस्ता से जाना बेटा, आराम से चलो, आराम से जोर नहीं लगानी, टूटी नहीं जा रही है, इसको उस दिन के लिए प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, हाँ धीरे धीरे चलाना पड़ेगा। अब ये हम बिठाओ, कैसे करो, जाओ आप कर लो। वो लगेगा सारा काफी दिन रहेगा तो उलझन रहेगी। पोज लो, हाथ हटाओ, हाँ आंचल के तो पूरे बच्चे बहुत पोज आएंगे, स्माइल कर करके लगी आंचल में, कुछ तो आएगी। बाजू लाइन लगाओ, माथे पे मत लगाओ, मुंह पे मत लगाओ। तीसरी है ना, आप ही चलाओ ना, गुड़िया को चला दे, आपने आप ही तो करो, 4 हो गए 5 में, आप 5 करने को, अच्छा मैं दीदी के साथ पूरी बिलवा रही थी, हाथ धोया साबुन से, ये कर लेगी, आंचल कर लेगी। हाँ जी, आंचल भाभी
हॉलीडे पड़ गई स्कूल की 3 दिन की पॉल्यूशन की वजह से। आ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। जा ही नहीं रहे। वो ले लो। जा ही नहीं ये ले लो। मैंने लगवा दिया गजर लगा दी ही ले मेरी शादी एक खिचड़ी बनाऊंगा खिलाऊंगी तुम्हें वेरी गुड जय धनाथ है पापा फोन में चलो कोई ब्रांच में जा रही हूँ आप इसको बोलते जाओ मैं करती जाऊँ वेरिफिकेशन मेरे को करने के मैं जल्दी करने वाली वो टाइम है के लिए वेरी लास्ट वाले में छुट्टी शादी आप भी बैठ जाओ अब पूरे हो गए ठीक है। मैं आप दोबारा करेंगे ना मैंने भी नहीं करा फिर हम करेंगे चलो अब ले चलो अब लेके चल ऐसे लेके उधर ही रखते जैसे रखा था आराम से रखवा दी पीछे रख के ठीक करना चाहिए